तो हेलो गाइस। तो गाइस मेरे को ना आज ना ये एक चीज़ अच्छी लग रही थी तो मैं वो ले आई बास्केट। तो ओपन करके देखे थे। ओके और मैंने ओपन कर लिया। बाय गॉड वाओ भाई, अंदर से क्या मस्त दिया है इसका। तो यार इतनी पन्नियाँ नहीं उठा रही है, इतनी बड़ी पन्नी इतनी छोटी बास्केट में। सिर्फ ये आया है कैंडी का। ओ सी एक ये भी आया है इसमें एंड क्यूट स्टिकर। स्टिकर है ना, मेरे को लग रहा है स्टिकर है, मेरे को लग रहा है यार ये स्टिकर है। गाइस स्टिकर ही है यार, बस मज़ा आ गया। बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें निकली हैं इसमें से बाय, ये देख सकते हैं आप। एक तो ये निकला है, इसके अंदर हम अपनी पसंद का कलर कर सकते हैं। मतलब वैसे कर तो सकते हैं बट इधर पिक्चर भी दी हुई है, अगर आपको ऐसा कलर करना है इसमें तो आप ऐसा भी कलर कर सकते हैं। यहाँ पर एक स्टिकर मिला है हमको, एक क्यूट सा स्टिकर ये, और एक ये मिला है मेरे को कैंडी एंड क्यूट बास्केट। इस बास्केट के अंदर हम कुछ भी स्टोर कर सकते हैं, इसको कहीं से भी लेके आ सकते हैं, इसलिए मैं बहुत अच्छी बास्केट है। और इसके अंदर क्यूट लिटिल बाइट्स का मेरे को पूरा वो मिला है। बढ़िया तो है। ओनली 10 रुपीज़ में है ये सारा कुछ, सिर्फ 10 रुपीज़ की बास्केट है, 10 रुपीज़ की। एंड आप देख सकते हैं इसके अंदर हम अच्छे तरीके से स्टोर कर सकते हैं। एंड ये और ये थैंक यू।